अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे। आज मैंने सोचा अपने पौधों को देखती हूँ, काफ़ी टाइम से मैंने इन पे ध्यान नहीं दिया था और ये काफ़ी सूख गए थे। मैं बहुत बिज़ी थी तो इसलिए मैं इस पर ध्यान नहीं दे पाई, तो ये काफ़ी पौधे मेरे सूख चुके थे। मैं वैसे तो इस सब कामों को अकेले ही करती हूँ, लेकिन कुछ बच्चों ने देखा तो वो भी मेरी मदद के लिए आ गए। उन्होंने मेरी खूब मदद की, पूरे मन से मेहनत की और इस काम को खूब एंजॉय किया। पौधों की मिट्टी ठीक की, उन्होंने पानी दिया। सारा काम ख़त्म होने के बाद बच्चे भी खुश थे और मुझे भी बहुत सुकून मिला। ऐसे छोटे-छोटे काम करने से मुझे अंदर से बहुत खुशी होती है। अल्लाह हाफ़िज़।